आप चाहें तो हाफ़ बटर एंड हाफ़ थोड़ा सा ऑयल भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे ग्रीन चिलीज़ एंड गार्लिक थोड़ा सा सौटे करूँगी। सौटे करने के बाद मैं इसमें वेजिटेबल्स डाल दूँगी। जितनी मैंने इसे हमें जितना फाइनली चॉप करेंगे वेजिटेबल्स उसका ही उतना ही टेस्ट आएगा। तो इसके बाद मैंने नमक डाल दिया है और ब्लैक पेपर भी। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें सब्जियों को ज़्यादा वो नहीं करना है। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी रेड चिली सॉस एंड सोया सॉस एंड इसके बाद हम डाल देंगे वेजिटेबल स्टॉक। वेजिटेबल स्टॉक की रेसिपी मैंने पहले ही डाली हुई है, वो भी बहुत ही इजी रेसिपी है। तो देखिए हमारा वेजिटेबल्स क्लियर सूप रेडी है।